बताने जा रहे हैं कि यदि आपको 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी है तो आप जाकर तुरंत अपने नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में अपना जांच करवाएं। यदि बलगम के साथ खून आता हो या नहीं आता हो, आपको टीबी है या नहीं है, इसकी जांच आपको नहीं करनी है। आप जहां जाएंगे वहां के स्वास्थ्यकर्मी आपका जांच करेंगे। आप निश्चिंत होकर अपनी जांच करवाएं। जरूरी नहीं है कि हर खांसी टीबी हो, लेकिन 2 हफ्ते से ज़्यादा अगर खांसी हो रही है तो जांच करवाना बहुत ही ज़रूरी है। यदि जांच के बाद टीबी का पता चल भी जाता है कि टीबी की बीमारी है तो घबराने की कोई बात नहीं। अब टीबी की बीमारी लाइलाज नहीं है। अब उसकी जांच और मुफ्त दवा की सुविधा पूरे देश में मिलती है और यह पूरी तरह से ठीक भी हो सकता है। इसलिए घबराएं नहीं, संकोच नहीं करें और यदि 2 हफ्ता से ज़्यादा खांसी हो, साथ में बलगम में खून आता हो या बलगम खून रहित हो तो भी अपनी जांच अवश्य करवाएं। कभी कभी हमें ये लगता है कि हमारे परिवार में किसी को टीबी नहीं है तो हमें कैसे हो सकती है। हम मानते हैं कि आपके परिवार या आसपास में किसी को टीबी नहीं है, फिर भी कभी कभी यह इन्फेक्शन आप तक पहुंच जाता है। आप कभी सफ़र कर रहे हों और सफ़र के समय कभी ऐसा होता है कि आपके साथ कोई टीबी पेशेंट भी सफ़र कर रहा हो, या फिर आप जहां सफ़र कर रहे हो तो रास्ते में कहीं ना कहीं किसी टीबी पेशेंट से सामना हुआ हो और उसने अपनी खखार को कहीं फेंक दी हो। उसमें जो कीटाणु रहते हैं वह उड़ के आपकी सांस के द्वारा आपके फेफड़े तक पहुंच जाए। इस प्रकार टीबी का इन्फेक्शन हो सकता है। इसलिए ज़रूरी नहीं कि टीबी तभी होगा जब आपके परिवार या आपके आसपास किसी को है। इसलिए यदि थोड़ा सा इन्फेक्शन यदि हो भी जाता है और समय पर उसका इलाज हो जाए तो टीबी से पूरी तरह से बचा जा सकता है। इसलिए घबराएं नहीं, संकोच नहीं करें और यदि 2 हफ्ता से ज़्यादा खांसी हो रही हो और दवाइयों के बाद भी ठीक नहीं होती हो तो आप तुरंत अपने नज़दीकी अस्पताल में जाकर अपनी जांच करवाएं और समय रहते अपना इलाज करवाएं। धन्यवाद।